राधे राधे प्रयागराज। तो भैया अभी हम थे नैनी में और हमें कुछ ऐसा जाता हुआ दिखाई पड़ा कि आइए आपको भी तो भैया पैनिक होने की जरूरत नहीं है, बुद्धिमत्ता से काम लीजिए, सरकार का प्रशासन का सहयोग कीजिए और अपना स्वविवेक लगाइए और शेयर कर दीजिए वीडियो को। भाई जो बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहे हैं, पैनिक होने की जरूरत नहीं है और भाई अपने भाई को फॉलो जरूर कर लीजिएगा। मिलेंगे नए ब्लॉग, तब तक के लिए कीप वॉचिंग। थैंक यू प्रयागराज। राधे राधे।